शीश नासरी में आप सबकी सलामती हो। आज जी यहाँ पर लड़के दो साइकिल लेकर आए थे, उनसे ज़रा मांगी है कि ज़रा दें ताकि हम भी अपने बचपन की यादें जो है वो ताज़ा कर सकें। और मेरे इर्द गिर्द ये सारा पानी जो है वो बारिश का पानी है। और एक तो वो आगे पुल टूटा हुआ है, वो भी मैं आपको दिखाता हूँ। और पुल टूटने की वजह से ये सारा पानी इस जगह पर फैल चुका है और इस तरफ भी फैल चुका है। आगे मैं आपको पुल दिखाता हूँ जो पुल टूट चुका है। जी ये वो जगह आ चुकी है जहाँ पर पुल टूट चुका है और आगे उन्होंने सेफ्टी के लिए ये आगे दरख्त काट के रख दिया ताकि कोई भी इसके आगे ना जाए। और ये देख सकते हैं आप कि पुल टूटा हुआ है और यहाँ से आगे जाने की इजाज़त तो नहीं है। तो इस पुल टूटने की वजह से इस तरफ जो है सारा पानी फैला हुआ है, दूर दूर तक पानी है। ये लीजिए, ये सारा पानी जो है ना वो इस तरफ आ गया।